कटना बिरहा अस्सलाम वालेकुम। खादम हुसैन हारमोनियम मेकर आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम अर्ज़ करता है। अब मैं आपके सामने एक नए हारमोनियम की फिटिंग वो आपको दिखा रहा हूँ कि नया हारमोनियम फिट कैसे किया जाता है। जो बॉडी के ऊपर सामान होता है हम इसका वो लगाते हैं, वाल लगा लिया, हैंडल लगा लिए, कूनियाँ लगा ली, आगे स्टॉप वाली फट्टी पे लाटू वगैरह वो लगा दिए। ये पंखे वाली फट्टी उस पर हम वाल लगाते हैं जो हवा को रोकने में मदद देता है। ये बाहर का सामान लगाने के बाद फिर हम इसमें अंदर जो इसका मेन काम होता है, हमारी फिटिंग वहाँ से जब शुरू होती है, रीट बोर्ड हम उसे फिट करते हैं, चारों पेज कसते हैं। उसके बाद आगे वाली फट्टी होती है हमारी, जी हम कस देते हैं। फिर हम ये शीशे वाली फट्टी भी कहते हैं, जाली वाली भी कहते हैं फट्टी, तो ये हम फिर ये कसते हैं। आखिर में हम इसका जो मेन ढक्कन होता है, टॉप भी हम उसे कहते हैं, जिसे हम ढक्कन भी कहते हैं, उसे हम कब्जे लगाना शुरू कर देते हैं। कब्जे लगाने के बाद उसके आगे हमारी एक फट्टी होती है छोटी सी, इसे पमैश करके हम वो रंदा वगैरह लगा के देते हैं, गिलो लगा के हम ऊपर से उसे कीलें लगा देते हैं। सके बिन सक पे बिन जो बन जा हाथ कटना ना बिरहा कटना बिरहा की रात कटना कटना जिसे कटना कटना
कटना बिरजा सुध बिसराई मारी सुध बिसराई मारी धनी धरे गसा धनी धरे धनी धपा मंगर सुध बिसराई मारी अंगदाना बाबे अंगना डूबो काश को ये बात कटना बिरजा जना सजना बिरजा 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 सजना बिरजा हम सजना बिरजा रात सजना बिरजा रात सजना बिरजा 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 हर सजना बिरजा सजना बिरजा कटना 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 नाद बिन आग रात कटना बिरजा बिरजा कटना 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 विद्या की नात कटना कटना विद्या की रात कटना विद्या सुध बिसराई मोरी सुध बिसराई सुध बिसराई मोरी अंगना न बाब
बात रे, ये बात, ये बात कटना बिरजा बिरजा, अरे कटना बिरजा। ऐसे हमारा वो तकरीबन बॉडी की फिटिंग का मरहला मुकम्मल हो जाता है। उम्मीद है कि आपको इंशाल्लाह अच्छी लगी होगी कि वाकई हाथ से काम कैसे होता है और कितना ही मुश्किल काम है, क्योंकि मशीनी काम और होता है और हाथ वाला काम कुछ और होता है, क्योंकि ये एक ज़्यादा देर का काम होता है। अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तो मुझे यकीन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह। कटना बिरजा बिरजा, कटना बिरजा बिरजा।